बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाह से उम्मीद है कि आप सब लोग ठीक ठाक होंगे। आज हम इंशाल्लाह एक वीडियो बनाएंगे। अक्सर दोस्त कहते हैं कि 308 के बारे में वीडियो बनाओ, जो मलोट कंपनी की है, जो ड्रैगनोव डिज़ाइन में है। जो ड्रैगनोव डिज़ाइन में है, जो रशिया में पहले है, तो लेकिन वो ड्रैगनोव डिज़ाइन वाले बड़े गोली का आता था, लेकिन ये मलोट वाले 308 की गोली का आता है और बसानी से लाइसेंस पर भी चढ़ सकता है और लाइसेंस भी उसका बन सकता है। अच्छा जी, ये देखो 308 जो मलोट कंपनी की है, जो ड्रैगनोव डिज़ाइन में है, जो कंपनी से इसके साथ आता है मैगजीन 8 वाला, और इस पर ये दूरबीन अड्डा हमने लगाया है। लेकिन इस बंदूक का रेंज बहुत तेज़ है और बहुत हाई स्पीड से गोली निकलता है इसके, क्योंकि इसका तकरीबन लगभग 750-800 मीटर इसका रेंज है। अच्छा जी, ये देखो, ये मलोट कंपनी की है, 308 है, और ये देखो ड्रैगनोव डिज़ाइन में, मुकम्मल लकड़ी में, मजबूत पायदार है और बिल्कुल मिसफायर नहीं करेगा। और बिल्कुल आप बगैर दूरबीन भी इस पर रेंज बहुत अच्छा लगता है, और फिर दूरबीन के साथ में तो इससे भी ज़्यादा अच्छा लगता है। इस पर हमने अड्डा लगा दिया और अड्डे के ऊपर दूरबीन लगा दिया। ये देखो ड्रैगनोव डिज़ाइन में है, लेकिन ये 8 वाला मैगजीन कंपनी से आता है इसमें। और अच्छा जी, इसमें बड़ा मैगजीन भी लगता है 25 राउंड वाला, वो भी 21,000 रुपये पर मिलता है। सिगा वाला मैगजीन इस पर नहीं लगता, इसका अलग मैगजीन है। अच्छा जी, ये देखो इसकी बैरल लाइफ कम से कम 30-32 हज़ार इसकी लाइफ है बैरल की, और इसकी रेंज तकरीबन 750 से लेकर 800 मीटर इसका लगभग रेंज है। और 308 की जो गोली है ना, 223 के हिसाब से, 222 बोर के हिसाब से, और इसके रेपलो के हिसाब से ये गोली बहुत बड़ा है और इसका प्रेशर भी तेज़ है। और ये एक ऐसा बंदूक है, आपको खपा नहीं करेगा, खुश करेगा, क्योंकि और फिर रशिया की कंपनी जो है ये मजबूत और पायदार, और लेकिन इसमें सिगा भी है, सिगा भी अच्छी कंपनी है। लेकिन मलोट कंपनी की ये ड्रैगनोव डिज़ाइन में है, ये लॉन्ग रेंज के लिए इस्तेमाल कर सकते हो, शूटिंग रेंज के लिए, हंटिंग के लिए, सारे के लिए इस्तेमाल कर सकते हो। तो ये अल्हम्दुलिल्लाह कुछ पीस अवेलेबल है। अक्सर हम रेट भी बता देते हैं दोस्त, लेकिन रेट आप लोगों को मिलेगा ये 4.5 लाख रुपए पर, जो हजरात इसकी शौकीन है। अभी इस पर ये देखो, जब दूरबीन लगा दोगे तो इसका रेंज बहुत खूबसूरत ज़बरदस्त, तकरीबन 700-750 मीटर रेंज। और खसूसियात ये है कि 308 के लाइसेंस आजकल आसानी से बनते हैं, उस पर आसानी से चढ़ सकते हैं। CM8 है और खूबसूरत बंदूक है। आप इस पर वाह वाला 308 गोली भी चला सकते हो, और नेट वाला भी चला सकते हो, चाइना भी चला सकते हो। जितने ममालिक के 308 की गोलियां है सारे इस पर चला सकते हो, और इसका प्रेशर भी ज़्यादा है और माशाल्लाह तेज। मलोट कंपनी की एक ऐसा बंदूक है जिसने इस्तेमाल किया है, इंशाल्लाह इससे ये खुश होगा। इस पर हमने ऑलरेडी एक वीडियो भी बनाया था, शॉर्ट वीडियो बनाया था, जिस पर हमने वो निशाने लगाए थे। लेकिन इसका बहुत अच्छा निशाना है इस बंदूकों का। जो हजरात इसके शौकीन है तो ये 4x4 में मिलेगा। अक्सर दोस्त कहते हैं कि अपना एड्रेस दिया करो, तो हमने फेसबुक लिंक दिया है, तो जो हजरात रब्ता करना चाहते हैं वो उस पर रब्ता करें। हमारा जो जगह है ये पेशावर में, मेन अशनगरी में, GT रोड में। अल्हम्दुलिल्लाह हमारे दुकान में अक्सर हम जितना वैरायटी देते हैं तो अल्हम्दुलिल्लाह हमारे पास वैरायटी मौजूद होता है। हम इंशाल्लाह हमारे जो पेन फॉलोअर है उसके लिए इंशाल्लाह इस तरह नए नए वीडियो बनाएंगे, नए नए चीज़ लाएंगे। और इंशाल्लाह कुछ दिनों में, 3-4 दिनों में हमारे साथ इंशाल्लाह ऐसे नायाब पिस्टल आ रहे हैं कि लोग उसको देखेगा, खुश भी होगा। लेकिन इसका इंशाल्लाह वीडियो 3-4 दिन बाद इंशाल्लाह बुध जुमेरात तक इंशाल्लाह उसका वीडियो बनेगा। और इस तरह हम और वीडियो भी बनाएंगे। तब तक हमारे साथ रहिए। वस्सलाम।